मैं कैरोप्रैक्टर डॉक्टर प्रीति गुप्ता। अभी पटना का विजिट चल रहा है। 10 तारीख से 25 तारीख में पटना में रहूंगी। इनको लंबर में प्रॉब्लम है, यानी इनके कमर का नस दबा हुआ है। इस पार्ट का इनका नस दबा हुआ है, जिसके कारण इनके पैर में भी दर्द जाता है। आपको 5 से 7 साल है ना? ऐसा सांस लीजिए, छोड़ दीजिए, लूज लूज लूज, बॉडी लूज। अपर लेग फोल्ड कीजिए। चलिए उस तरफ, नीचे का पैर मोड़िए, इसको फोल्ड कीजिए। सांस लीजिए, छोड़ दीजिए, लूज, बस। चलिए, देखिए कितना प्रॉब्लम होता है जिसकी हाइपर मोबिलिटी होती है। रखिए, नीचे पैर रखिए। देखिए आपका पैर कितना बड़ा छोटा है। ये सिर्फ कमर का नस दबने की वजह से होता है। छुड़िए, लूज छुड़िए, बस ऊपर चलिए।